बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सिंपल सा झटपट तैयार होने वाला चिकन पुलाव की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसको मैंने देगी स्टाइल में तैयार किया है और ये रेसिपी स्पेशली उन दिनों के लिए है जब हमें कुछ समझ नहीं आता कि आज क्या बनाएं, या फिर जब बहुत लिमिटेड सा टाइम हो, जॉब वगैरह से आप वापस आएँ तो तब आप जल्दी से ये ताज़ा पुलाव बनाकर सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चिकन पुलाव बनाने के लिए पैन में हम सबसे पहले कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने 3/4 कप कुकिंग ऑयल लिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसके बाद इसमें कुछ खड़े गरम मसाले शामिल करते हैं, जिसमें 2 तेज़ पत्ते मैंने ऐड किए हैं, 1 से 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का है, 3 हरी इलायची, 1 टीस्पून ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून हम इसमें साबुत काली मिर्च ऐड करेंगे। मसालों को अच्छा सा रोस्ट करेंगे जब तक कि खुशबू आने लगे। इसके बाद फिर हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। यहाँ पर मेरे पास एक बड़े साइज़ की प्याज है, आप नॉर्मल साइज़ की 2 प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और प्याज को हमें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर। फ्लेम को आप दरमियानी आंच पर रखें। इसके बाद हम इसमें स्प्लैश ऑफ वाटर ऐड करेंगे ताकि मसाले हमारे जल ना जाएं और प्याज का जो है वो अच्छा सा कलर निकल आए, जिससे पुलाव का रंग बहुत ही खूबसूरत हो जाएगा। 2 टेबलस्पून हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और उसका कच्चापन ख़त्म होने तक हम इसको भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने 1 किलो चिकन इसमें ऐड की है और चिकन की हमें बहुत अच्छे से बुनाई करनी है जब तक कि इसका रंग ना तब्दील हो जाए। तो चिकन को भूनने के साथ साथ हम इसमें बाकी मसाले भी शामिल करते जाएंगे। अब हम इसमें 2 दरमियाने साइज़ की टमाटर चॉप करके डाल देंगे और 2 से 3 हरी मिर्चें भी हम बारीक काट कर इसमें ऐड कर देंगे। साथ साथ हम चिकन को भूनते जाएंगे। आप देख सकते हैं कि चिकन का रंग जो है वो तब्दील होना स्टार्ट हो गया है। इसके बाद आप इसमें हस्बे ज़ायका नमक शामिल करें। यहाँ पर मैंने 1.5 टेबलस्पून नमक ऐड किया है और नमक शामिल करने से यह है कि टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे। इसके बाद इसमें बेसिक मसाले ऐड करेंगे। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर और हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी शामिल करेंगे। तो मसाले ऐड करते साथ हम इसको साथ साथ भूनते भी जाएंगे। अगर ज़रूरत महसूस हो तो आप इसमें 1 से 2 खाने के चमचे पानी भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको महसूस हो कि मसाले जो हैं वो जल रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी शामिल कर सकते हैं। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून जायफल जावित्री का पाउडर ऐड करेंगे। इससे बहुत ही खुशबूदार आपका पुलाव तैयार होगा। इसके बाद हम इसमें हाफ़ कप दही ऐड करेंगे। दही ऐड करते वक्त आप फ्लेम जो है वो लो पर रखेंगे और दही शामिल करने के बाद दोबारा से हम इसको भून लेंगे। आप देख सकते हैं कि दही ने पानी काफ़ी ज़्यादा छोड़ दिया है, तो इसको हमें ड्राई करना है। यहाँ पर मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है, ऑयल इसका सेपरेट हो गया है, तो अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे। यहाँ पर मैंने 3 कप चावल लिए हैं जो कि वज़न के हिसाब से 750 ग्राम है। उस हिसाब से मैं इसमें 4 से 5 कप पानी ऐड करूँगी। या डिपेंड करता है कि आप चावल किस क्वालिटी के यूज़ कर रहे हैं और वो कितने पानी में अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो पानी में बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें पहले से भीगे हुए चावल ऐड कर देंगे। चावलों को मैंने 20 मिनट पहले भिगो दिया था। चावल ऐड करने के बाद आप नमक को चख लें, आप सॉल्ट जो है वो बैलेंस कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें 2 टेबलस्पून चिकन पाउडर ऐड कर देंगे। ये ना हो तो आप इसमें चिकन स्टॉक क्यूब भी शामिल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें 1 लेमन स्क्वीज़ कर देंगे। इससे ये है कि आपके चावल जो हैं वो बहुत ही खिले खिले बनेंगे। अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इस पानी को खुश्क कर लेंगे जब तक के चावल जो हैं वो दम के लिए तैयार नहीं हो जाते। मीनवाइल हम रायता तैयार कर लेंगे। तो दही पर मैंने यहाँ पर वेजिटेबल्स कट करके डाल दी हैं। ये पुलाव के साथ बेस्ट कम्बिनेशन है इस रायते का, इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने इसमें खीरा, प्याज, टमाटर ऐड किया है। साथ में इसमें ये मैंने ग्रीन चटनी शामिल की है। ये धनिया, पुदीना और हरी मिर्च से तैयार की है। इसको हम ऐड कर देंगे। थोड़ी सी चटनी मैं इसमें मज़ीद डाल दूँगी। सॉल्ट ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार सा रायता है और इसका चिकन पुलाव के साथ परफेक्ट कम्बिनेशन है। तो रायता हमारा रेडी हो चुका है। दूसरी तरफ हम चावलों को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर पानी जो है वो ड्राई हो गया है और चावल जो है वो 70 to 80% कुक हो चुके हैं। अब हम इनको दम पर लगा देंगे। लास्ट में हम इसमें हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है। इससे बहुत ही फ्लेवर इसका इन्हेंस हो जाएगा। 15 मिनट के लिए हम इसको दम पर रखेंगे। तो 15 से 20 मिनट में चावल हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं। तो शानदार सा हमारा चिकन पुलाव जो है वो रेडी हो गया है।
अब हम इसको सर्व करते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत सा इसका कलर आया है, आप देख सकते हैं। चावल भी बहुत खिले खिले से तैयार हुए हैं। तो आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके अपना फीडबैक भी दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की अपडेट मिल सके। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में। टिल देन टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।